بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وقال عليه الصلاة والسلام الكيس من دار نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من ادى نفسه هواها وتمنى على الله الاماني او كما قال عليه الصلاه والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العزيز الحكيم محترم بعض بزرگوں خطبے کے اندر ایک آیت تلاوت کی گئی آیت پاک کے اندر اللہ پاک مجھ سے آپ سے تمام ایمان والوں سے خطاب کر رہے ہیں کہ ایمان والوں اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی دہکتی ہوئی آگ سے بچاؤ اس دہکتی ہوئی آگ جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہوں گے جو اللہ کے نافرمانوں کے لیے تیار کی گئی اور ایک حدیث پاک پڑھی گئی جس کے اندر پیارے نبی علیہ السلام کو سلام ارشاد فرما رہے ہیں عمل مند آدمی وہ ہے جو موت سے پہلے موت کی تیاری کر لے اور بیوقوف آدمی وہ ہے جو عمل تو کچھ نہ کرے اور اللہ کی اطاعت کے اوپر لمبی لمبی امیدیں لگا کے بیٹھ جائے۔ ابھی آیت پاک کی روشنی میں ہم کو سوچنے کی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ پاک ہم تمام سے خطاب کر کے کہہ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو جہنم کی دہکتی ہوئی آگ سے بچاؤ۔ تو اس دہکتی ہوئی آگ سے بچانے کی ہمارے پاس کیا تدبیر ہے اور ہم اس دہکتی آگ سے بچنے کے لیے کیا عمل کر رہے ہیں؟ تو اس تعلق سے ہم کو چوکنا رہنے باخبر رہنے کی ضرورت ہے اور ہم تمام کو ہر وقت متنبہ رہنا ہے، ہر وقت چوکنا رہنا ہے اور اپنی زندگی کو بناتے اپنی زندگی کو سنوارنا ہے اللہ کے حکموں اور پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق۔ اور آج پاک کا دوسرا روز ہے وہ اہلیکم نار، جہنم سے خود بھی بچنا ہے اور اپنے گھر والوں کو بچانے کی فکر کرنا ہے۔ خصوصاً اس پہلو کے اوپر آج کے جمعہ کے موقع پہ کچھ باتیں کرنا چاہ رہا ہوں کہ اپنے گھر والوں کی اپنے ماتحت کی جہنم سے بچانے کی ہماری زندگی میں کتنی فکر ہے۔ بطور سرپرست کے، بطور گھر کا بڑا ہونے کے، آج گھر کے سرپرست سمجھتے ہیں روٹی کپڑا مکان، کہ میں ہم اپنے اولاد کو اپنی بیوی بچوں کو اچھا کھلائے اچھا پہنائے اچھا گھر میں رکھے اس کی بہت فکر ہوتی ہے اور ضرور کریں، اچھی چیز ہے کہ اپنے بچوں کو اچھا کھلائے اچھا پہنائے اچھے گھر میں رکھے، ان کے لیے کچھ مال و دولت اکٹھا کرے، کچھ اسباب کو بنائے، اچھی چیز ہے، کرنا بھی چاہیے۔ لیکن اسے کئی گنا زیادہ جس چیز کی فکر کرنا ہے اور جس چیز کے تعلق سے چوکنا رہنا ہے اس پہلو کے اوپر ہماری نگاہ نہیں جاتی، اس پہلو کے اوپر ہم غور و خوض نہیں کرتے۔ اللہ رب العزت کہہ رہے ہیں کہ اپنے گھر والوں کی ایمان کے تعلق سے باخبر رہو۔ آج ہم اپنے نونہالوں کو، اپنے بیوی کو اور اپنے ماتحت لوگوں کے ایمان کے تعلق سے بڑے بے خبر ہونے جا رہے ہیں۔ اسی لیے مفکر ملت حضرت مولانا ابوالحسن علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ایک ملفوظ میں لکھا کہ مجھے ہندوستان میں آنے والے ملک حالات کے اوپر کہ مساجد کے تحفظ کیسے ہوگا، ملک کے اندر کتنا فساد پھیلے گا تو ایمان والوں کا کیا حال ہوگا، ان تمام چیزوں سے زیادہ مجھے سب سے زیادہ فکر ہے وہ آنے والے نسلوں کی ایمان کا تحفظ کیسے ہوگا، کہ یہ نام تو ایمان والے ہوں گے
तो आज से 20 साल पहले 25 साल पहले हजरत ने ये मंसूबा लिखा, उस वक्त तो उनके हालात ऐसे कई गुना ज्यादा बेहतर थे। आज हम अपने माहौल में देखें, आज बच्चे 3 साल 5 साल 8 साल की उम्र के बच्चे हैं, वालिदैन की फिक्रें होती है कि बच्चे को अच्छा खिलाए अच्छा पहनाए, लेकिन ईमान से फिक्रें नहीं होती तो बच्चा बड़ा बन गया टेंथ में चला गया लेकिन उसको इस्लाम के अहकाम में घुटन महसूस होती है। इसीलिए किसी मौलाना किसी के बयान में एक बात सुनने को मिली कि पहले जमाने के बूढ़े जो दीन से ज्यादा वाकिफ भी नहीं होते थे लेकिन उनका यकीन अल्लाह की जात पर अटूट होता था, उनका यकीन अल्लाह के प्यारे नबी के तरीकों में कामयाबी का यकीन ज्यादा था बावजूद ये कि वो कमी नहीं थे। आज नौजवानों के पास मालूम बहुत ज्यादा है, व्हाट्सएप पे दीनी बात शेयर करना, अपने स्टेटस पे दीन की बात को रखाना, ये लगाना ही दीन से मत रहे, लेकिन उसको अपने अमल में लाना, अपनी जिंदगी को बनाना, अपनी जिंदगी को अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक और प्यारे नबी के तरीकों के मुताबिक चलाना और उसमें अपनी कामयाबी तसव्वुर करना, ये हमारे मुआशरे से धीरे धीरे निकल रहा है। तो आज वालिदैन से चूंकि छुट्टी का मौका है और अपने स्कूलों में अपने नौजवानों को अपने मासूम बच्चों को डालना है, तो तमाम सरपरस्तों से तमाम गुजारिश है कि अल्लाह हमसे ये नहीं पूछेंगे कि क्या खिलाए थे क्या पहनाए थे और अपने औलाद को क्या छोड़ के आए थे, जरूर ये तो सवाल होगा कि तुमने बच्चे की दीनी कैसी तरबियत की। तो दीनी तरबियत के ताल्लुक से बच्चों के औलाद से हम हरगिज बेखबर ना हो, 3 साल की उम्र ही तो है अभी तो बच्चा ही तो है, ये जुमले ने आज हमारी दो नस्लों को बिगाड़ के रख दिया। 3 साल ही तो है, छोटा बच्चा ही तो है, छोटी बच्ची ही तो है, मोबाइल में गाना लगा दिए म्यूजिक लगा दिए और छोटे बच्चे उस गाने के ऊपर नाच रहे हैं और टुमका लगा रहे हैं, तो वालिदैन बड़े खुश हो रहे हैं, ये खुशी का मकाम नहीं है, अफसोस करके डूबने का मकाम है। कि जो चीज बचपन में सिखाई जाए, जो चीज बचपन में तरबियत की जाए, वो चीज बचपन तक बाकी रहेगी। तो सरपरस्तों से अदबन गुजारिश है कि जो कच्ची उम्र होती है उसमें अल्लाह के अहकाम की बड़ाई हो, अल्लाह के प्यारे नबी के तरीकों में कामयाबी के तस्किरे हो, जन्नत और जहन्नम के तस्किरे हो, झूठ नहीं बोलना, धोखा नहीं देना, नापतोल में बराबरी रखना, छोटी उम्र के अंदर बच्चों के दिलो दिमाग में बिठाने की चीजें। आज हम बचपन में बच्चों के दिमाग में दीन की कोई बात बिठाने के लिए तैयार ही नहीं है। आज बच्चे बड़े बड़े होंगे, बच्चों को ये तो सिखाया जाता है कि जरा झूठ बोला तो बच्चे को वालिदैन के ऊपर शिकन नहीं आएगी, धोखा दे दिया शिकन नहीं आती और दुनियावी एतबार से मामूली नुकसान के ऊपर वालिदैन के तेवर सख्त हो जाते हैं। तो सबसे अहम जिम्मेदारी बतौर ईमान वाला बतौर सरपरस्त होने की ये बनती है कि नाम अच्छा रखे, बच्चों की अच्छी तरबियत करे। अब अच्छी तरबियत में ये है कि बचपन से बच्चों को सिखाए मौत क्या है, मौत के बाद क्या अहवाल आने वाले हैं, इन तमाम चीजों से हम बिल्कुल अपने आने वाली नस्लों को बेखबर रख रहे हैं। अभी चंद दिन पहले एक हमारे रिश्तेदार के पास जाने का मौका हुआ, अब जब बैठे बैठे गुफ्तगू हुई, दौरान गुफ्तगू के साथ में बात आई कि देखिए मौत एक अटल हकीकत है, कल मैं रहूं ना रहूं जिंदगी का क्या भरोसा, कल आप रहे ना रहे जिंदगी का क्या भरोसा, कल तक की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि चेहरे के ऊपर से परेशानी के आसार नजर आने लगे। वो कह रहे हैं कि मौत का तस्करा मत करिए, जब आनी है वो तो आएगी अलग बात है, सिर्फ तस्करे से आदमी के चेहरों के ऊपर परेशानी के आसार आ रहे हैं। हालांकि प्यारे नबी अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया मैं एक सलाम फेरता हूं तो मुझे इस बात का भी यकीन है कि मैं दूसरा सलाम भी फेरूं या ना फेरूं। इसके बावजूद हमारी जिंदगियों में लंबी लंबी उम्मीदें हैं कि अभी 20 साल का हूं, अभी 30 साल का हूं, अभी जवानी बाकी है, बुढ़ापे में देखेंगे तो बुढ़ापे में सैकड़ों लोगों को देखा गया कि बगैर तौबा की मौत आ गई या तौबा की मोहलत नहीं मिली। इसके लिए मेरे मोहतरम भाई लोगों को बचपन में सबक पढ़ाना पड़ेगा अल्लाह के बड़ाई का, बचपन में सबक पढ़ाना पड़ेगा प्यारे नबी के तरीकों में कामयाबी का, बचपन में सबक पढ़ाना पड़ेगा ईमान की और ईमान बिल्गैब की चीजों का, कब्र क्या है, जन्नत और जहन्नम क्या है, मौत के बाद क्या हवाल आने वाले हैं, हम अपनी नौजवानों को मासूम बच्चों को यह सबक नहीं पढ़ा रहे। इसके लिए तमाम सरपरस्तों से तमाम गुजारिश है कि अपने मासूम बच्चों को जिस दर्जे स्कूल भेज दें, जिस दर्जे अच्छा पहनाने की फिक्र कर रहे हैं ईमान के साथ
बच्चे को पढ़ाए, बच्चे को समझाए कि मौत एक ऐसी कड़वी हकीकत है कि हर एक इंसान को मरना है, दो गज जमीन के टुकड़े में जाना है। बच्चे को बचपन से सबक पढ़ाए तो बच्चे के दिल दिमाग में ये बात बैठेगी, फिर वो अल्लाह के हुक्म को नहीं तोड़ेगा, फिर वो प्यारे नबी के तरीके को नहीं तोड़ेगा, उसको अल्लाह के हुक्म में कामयाबी समझ में आएगी। वही हम बचपन के बच्चे को जरा रोने की मोबाइल उठा के दे दिए। पिछले जमाने में माए 8-8 बच्चों को पाला करती थी बगैर मोबाइल के, बगैर किसी सबक के, खाना भी पकाती थी, घर के सारे कामकाज भी करती थी और 8-8 बच्चों को पाल के बड़ा भी कर देती थी। आज घर में 1 से 2 बच्चे पैदा होंगे, आज औरतों को 2 बच्चे 1 बच्चा संभालना मुश्किल होगा। थोड़ा बच्चा रोने की मोबाइल उठा के दे दिए, मोबाइल में म्यूजिक लगा दिए, गाना लगा दिए, तो जरा तसव्वुर करें जिस बच्चे की नशोनुमा गाना सुन के हो रही हो, अल्लाह की नाफरमानियों से जिस बच्चे की परवरिश हो रही हो, कैसे उसके दिल दिमाग में अल्लाह के काम की बड़ाई आएगी। इसलिए इस बात पे इंतहाई संजीदा हो, बात को हल्के में ना ले, बात हाथ सुनते ही है लेकिन इंतहाई कीमती बात है कि खुदा रहा अपने मासूम बच्चों के हाथों मोबाइल को ना दे। जब तक उनका शुरूर, उनकी अकल पुख्ता नहीं हो जाती, जब तक वो अच्छे और बुरे की तमीज नहीं कर सकते, जब तक उनकी जिंदगी के अंदर अल्लाह के काम की बड़ाई नहीं आ जाती, खुद हमको यकीन हो और इसी मालूम भी हो जाती है, देखने से समझ में भी आती है कि इसको जिंदगी के अंदर खुदा का खौफ बैठा हुआ, खुदा का खौफ जिसकी जिंदगी में होता है देख के महसूस भी होता है। तो वह खौफ बच्चे के दिल दिमाग में बिठाए और जब वो खौफ खुदा का बैठ जाए और खुदा की मोहब्बत बच्चे की जिंदगी में आ जाए, फिर गुनाह के असबाब सामने होंगे तो भी गुनाह नहीं करेगा। दूसरा अहम काम, अब छुट्टी का मौका है, मासूम बच्चों को स्कूल में डालने के लिए वालिदैन लाखों रुपए डोनेशन देने के लिए तैयार है और बड़े बड़े कॉन्वेंटों में और बड़े बड़े ईसाई मिशनरी स्कूलों में, या यूं कहें ऐसे स्कूल जिसके अंदर दीनी माहौल नहीं, दीनी तरबियत नहीं, दीन का कोई नामो निशान नहीं, हम ऐसे स्कूलों को चुन चुन के डाल रहे हैं कि बच्चे का दीन दुनिया अच्छी चमक जाए। दुनिया जरूर चमकेगी या नहीं चमकेगी पता नहीं, क्योंकि हर एक इंसान अपने मुकद्दर की रोजी दिखा के लाया है, कितना खाएगा, कितना कमाएगा और किस वक्त दुनिया से जाएगा। लेकिन ये बात तो यकीनी हो जाएगी कि अगर हम इतने कॉन्वेंटों के हवाले बच्चों को कर देंगे तो जहनी एतबार से दीन बेदार बन जाएगा। बच्ची देखेगी वालिद घर के अंदर यूं ला कह दे कि बच्ची पता करना है, बेहिजा उन्हें रहना है, सत्र को छुपाना है, लेकिन जब अपने स्कूल के माहौल को देखेगी कि जिसके साथ उठ रही है, बैठ रही है और जिसके साथ उसका हंसी मजाक रोजाना के ताल्लुकात है, उन लोगों को देखती देखेगी कि उनके लिबास छोटे, लिबास तंग या यूं कहें कम लिबास और स्कर्ट पहन के मजदूरों को आ रही है, तो उनको इस्लाम के लिबास में, इस्लाम की तालीम को घुटन महसूस होगी। और बच्चा देखेगा कॉन्वेंट के हवाले कर दिए, जहनी तौर से बच्चा आजाद होगा, अब उनके सामने लाख दीन की पढ़ाई कर ले, लाख अल्लाह और उसके रसूल की बातें कह ले, लाख उनके सामने दीन और आखिरत की बात कह ले, लेकिन वो स्कूल के माहौल में अपने साथ उठने बैठने वालों को देखेगा जो दीन बेजार है, जिनकी जिंदगी में अल्लाह के अहकाम नहीं है, जिनकी जिंदगी के अंदर दीन के अहकाम बिल्कुल नहीं है, तो फिर उन्हें मोहम्मद बाबू को उन्हीं के नक्शे कदम में कामयाबी तसव्वुर करेगा। नौजवान लड़के थे, वो बड़ा मुश्किल नजर आ रहा था, बात की गई, उससे पूछा गया तो कह रहा है कि आज मेरा बर्थडे है, तो उसने उससे बात कही गई कि भाई इस्लाम में इसकी कोई हकीकत नहीं है, बर्थडे नहीं मनाना है, मनाना तो गुनाह की चीज है, अगर कोई आदमी मना ले और उसको गुनाह तसव्वुर करते हुए मना रहा है तो एक गुनाह मिलेगा, और दूसरा अगर उसको जायज समझ के गुनाह कर रहा है और उसको बुरा भी नहीं समझ रहा है तो दोहरा गुनाह मिलेगा। एक गुनाह तो उस गुनाह के कर देगा, दूसरा हलाल को हराम समझ लेगा। अब ईमान वाले के सामने बात कही जा रही है कि अल्लाह और रसूल के अहकाम के मुनाफिक चीज है, तो सरे से बात को झुठला रहा है कि जाइए जाइए, तो बहुत पुराने जमाने की बात है। अब वो कॉन्वेंट में पढ़ रहा है, अब वो डेली क्लास के अंदर गैर महसूस तरीके से उसकी जहनसाजी की जाती है, टीचर पूछती है कि आज उस क्लास में किसी का बर्थडे है, तो बर्थडे कोई बच्चा हाथ उठाए तो टीचर सारे बच्चों को एक एक रुपए की टॉफी देगी, एक एक रुपए का चॉकलेट देगी और बच्चे के दिमाग में बैठ जाएगा कि बर्थडे मनाना है, बर्थडे में चॉकलेट को बांटना है, सिर्फ वो एक रुपए की चॉकलेट में बच्चे की
होगा, लेकिन फिर भी अगर हम अपनी अकल और सोच से सोचे तो थोड़ा सा दुनिया के इतबार से तो नुकसान होगा, लेकिन बच्चे का ईमान और ईमान तो महफूज रहेगा। आने वाला वक्त, आने वाले हालात इंतहाई संगीन है, पुरखतर हाथुरखतर हालात हमारे सामने है, और गैर महसूस तरीके से वो बातिल एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है कि हमारे नौजवान नस्लों के ईमान को बिगाड़ दे, ईमान वालों के दिलों से, उनके सीने से ईमान की चिंगारी को निकाल ले, उनको नाम अब्दुल्ला अब्दुलरहमान रखने से इनको तकलीफ नहीं है। हम ये समझते हैं कि बातिल को ईमान वालों से तकलीफ है, उनको अब्दुल्ला अब्दुलरहमान से तकलीफ नहीं है। अब्दुल्ला के सीने में, अब्दुलरहमान के सीने में जो अल्लाह के रसूल की मोहब्बत है उससे तकलीफ है। जरा बात को समझे कि उनको नाम से तकलीफ नहीं है, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत जो ईमान वालों के सीनों में छुपी है उस तकलीफ से तकलीफ है, और बातिल उस चिंगारी को निकालने की कोशिश कर रहा है हमारे अपने सीनों से। अगर हम अपने नौनिहालों के ताल्लुक से बाखबर नहीं रहेंगे तो फिर वो चिंगारी को धीरे धीरे इतनी ठंडी कर देंगे, इतनी ठंडी कर देंगे कि उनको इस्लाम के हकाम पर गुटर होगी, उनको दीन में कामयाबी हरगिज नजर नहीं आएगी। लाख घर के अंदर आधा घंटा मेहनत कर ले, पांच मिनट समझा ले, अगर बचपन में तरबियत नहीं की गई, बचपन में उठा के किसी गैर महसूस तरीके से कॉन्वेंट के हवाले कर दिए, या किसी ऐसे स्कूल में जहां पे गैर महसूस तरीके से बातिल अपनी कोशिशों और अपने जाल बिछाया हुआ है, तो फिर गैर महसूस तरीके से उनके सीनों से ईमान की चिंगारी निकल जाए। इसके लिए मेरे मोहतरम भाई बुजुर्गों, स्कूलों का इंतखाब करते हुए जरूर ऐसे स्कूल का इंतखाब करें जहां पे ईमान की थोड़ी बहुत तालीम हो, जहां दीनियात का जन्म दिया जाता हो, जहां आखिरत की फिक्र दिलाई जाती हो, जहां कान अल्लाह कान रसूल के तस्करे होते हो, जरूर ऐसे स्कूल का हम स्कूल के पहलुओं को भी देखें। देखने के साथ साथ हम बरीना हो जाए, घर में भी बच्चा आ गया, घर में आने के बाद में भी बच्चे के ईमान के ताल्लुक से बाखबर हो, ईमान की फिक्रमंद हो। और ये हम तमाम का सवाल होगा, क्या खिलाए थे, क्या पहनाए थे, कहाँ रखे थे, इस ताल्लुक से ज्यादा सवाल नहीं होगा, क्या तरबियत किए थे, और ईमान पे बच्चा ताबिल कदम रहे ना रहे उसकी तरबियत के ताल्लुक में फिक्रमंद थे नहीं थे, इस ताल्लुक से जरूर सवाल होगा। इसके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ फरमाए कि अल्लाह पाक मुझे आपको बेहद शरण में अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।